प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम पर स्टार बन चुका है सारस। पहले ये सारस उत्तर प्रदेश में अपनी इंसानी दोस्ती के कारण चर्चा में था और उससे बिछड़ने के बाद भी अब चर्चा में है। दरअसल अमेठी के मोहम्मद आरिफ और इस सारस की दोस्ती सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। अब सारस को आरिफ से जुदा कर कानपुर प्राणी उद्यान लाया गया है। अपने दोस्त से बिछड़कर ये सारस बहुत मायूस रहने लगा है। खबरों की माने तो उसने 2 दिन में सिर्फ जीवित रहने भर का ही खाना खाया। खाना छोड़ने के कारण उसके स्वास्थ्य में खराबी आने की आशंका भी जताई जा रही है। कानपुर चिड़ियाघर के शेयर किए गए फोटो में सारस को एक बाड़े में देखा जा सकता है। चिड़ियाघर के अधिकारियों ने कहा कि सारस यहाँ 15 दिनों के लिए क्वारंटीन रहेगा। इसके बाद उसे जंगल में छोड़ दिया जाएगा। खबरों की माने तो क्वारंटीन रहने तक चिड़ियाघर प्रशासन ने इस सारस